अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जो हमारे पास अभी लैपटॉप है, इसको हम अपग्रेड करेंगे। इसके अंदर हम HDD की जगह पे SSD 512 GB हार्ड डिस्क लगाएंगे। 512 GB जो है हार्ड डिस्क इसके अंदर हम लगाएंगे। तो इसको लगाने के लिए हम सबसे पहले जो लैपटॉप का है बैक कवर उसको निकालना है। उसको निकालने के रिमूव करने के लिए हमें सबसे पहले इसके जो बैक के सारे स्क्रू हैं उसको रिमूव करना है। उसके बाद कीबोर्ड को रिमूव करना है। कीबोर्ड के नीचे और बैक साइड पे जो जितने स्क्रू हैं सबको रिमूव करने के बाद फिर इसका जो बैक कवर वो रिमूव होगा। उसके बाद फिर हम जो है इसकी पुरानी HDD हार्ड डिस्क है उसको निकाल देंगे और उसकी जगह पे हम SSD नई हार्ड डिस्क लगा देंगे 512 GB। ये जो है SSD हार्ड डिस्क है, इसको हम HDD की जगह पे लगाएंगे। अभी हमने इसका कीबोर्ड को रिमूव किया है। कीबोर्ड के बाद ये सारे स्क्रू हमने रिमूव करने हैं ऊपर से और इसकी बैक साइड से। तो फिर जो है इसका कवर बैक साइड का वो रिमूव होगा। ये अब हमने इसका बैक कवर रिमूव कर दिया है और ये इसके अंदर पुरानी HDD हार्ड डिस्क लगी हुई है, इसको रिमूव करेंगे और इसकी जगह पे हम नया ये SSD हार्ड डिस्क 512 लगाएंगे। और इसके अंदर जो रैम है वो 4 GB है। आप 4 GB और भी लगा सकते हैं, इसको अपग्रेड कर सकते हैं। ये जो रैम है इसका स्पीड है 2400T। PC4 है ये 4 GB रैम। तो आप सेम स्पीड की जो बाय स्पीड है इसका सेम रैम लगा सकते हैं। इसको दूसरी स्लॉट मौजूद है इसके अंदर। ये सीगेट का पहले पुराना जो हार्ड डिस्क था उसको निकाल दिया और इसकी जगह पे हमने SSD हार्ड डिस्क इसका लगा दिया है 512 GB। अब हम इसके अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम यानी कि विंडो करेंगे। नई हार्ड लगा रहे हैं तो इसमें विंडो हम करके आपको दिखाएंगे, क्योंकि इसमें नई विंडो लगी नई हार्ड लगाई है तो नई विंडो करनी पड़ेगी। ये जो डेल का मॉडल है 3451 डेल इंस्पायरन 3000 सीरीज। अभी हमने इसके अंदर विंडो को कर दिया है। नया विंडो हमने इसमें कर दिया है।
और ये देखिए इसके अंदर 512 GB हार्ड डिस्क है। तो इस तरह से आप सिस्टम को जो है अपग्रेड कर सकते हैं। तो आप हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ मिलेंगे। ओके, अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।